ठाकुर जी के दो रूप हैं, एक रूप है ऐश्वर्य का और एक रूप है माधुर्य का। ऐश्वर्य में आपको कुछ नहीं करना, भगवान सब कुछ करने में समर्थ है भैया। वो अपने लिए सारी व्यवस्था कर लेंगे, सारे संसार का पालन कर देंगे। क्यों? वो ऐश्वर्य में है। पर भगवान कहते हैं मैं ऐश्वर्य में सब कुछ करने में समर्थ हूं, पर मेरा दूसरा रूप है माधुर्य, अर्थात मैं कुछ नहीं करता, जो कुछ करेगा सो मेरा भक्त करेगा। मैं तो मौन होकर बैठ गया। लाल जी कह रहे हैं हम तो मूर्ति हैं, बोले हम तो पत्थर हैं। क्यों? तूने पत्थर कहा मैं तो पाषाण था, तूने मूरत कहा मैं तो मूरतवान था। ये तो अपने ही विश्वास की बात है, धन्य जट ने बुलाया मैं झट आ गया। अरे ठाकुर जी कह रहे तूने कहा पत्थर है, मैं पाषाण बन गया। तेरी दृष्टि में मैं पत्थर हूं तो मैं भी पाषाण बन गया। तूने कहा मूर्ति है तो मैं मूर्ति में आ गया, मैं मूरतवान था। क्यों? देख लो मीरा को, कितना कष्ट भाई मीरा ने सहा। मेवाड़ रही, वृंदावन आई, नित्य रास में मीराबाई प्रवेश कर गई नारायण। फिर भी ठाकुर जी नहीं माने। ठाकुर जी ने मीरा से कहा मीरा अब द्वारिका जाओ, और मीराबाई द्वारिका गई। और जब मीरा द्वारिका पहुंची तो मेवाड़ में अकाल पड़ने लगा, जलवृष्टि नहीं हो रही, अन्न नहीं उग रहा, चारों तरफ त्राहिमाम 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 हो गया। राजपुरोहितों को बुलाया गया, भैया अन्न नहीं पैदा हो रहा, जलवृष्टि नहीं हो रही। राजपुरोहितों ने कहा मेवाड़ ने किसी भक्त का अपराध कर दिया है। कौन भक्त? तो राजपुरोहितों ने कहा मेवाड़ की भक्ता भाई मीरा, जाओ मीरा को लौटा कर मेवाड़ ले आओ, नहीं तो ये मेवाड़ अनाथ हो जाएगा। सारे मेवाड़वासी बंधुओं एकत्रित होकर मीराबाई के पास। मीराबाई तो अपने गिरधर गोपाल, अपने प्रभु के नाम में ऐसी डूबी है, नित्य रास में लीन है, किसी से नहीं मिलती। मीराबाई द्वारिका पहुंची, एकांत कुटिया में भगवान का भजन करती है, किसी से नहीं। तो कुटिया के बाहर जाकर मेवाड़वासी बैठ गए, मीरा लौट चलो मेवाड़, हमसे अपराध हो गया, अब तुम मेवाड़ लौट चलो। मीरा ने कहा नहीं नहीं, अब लौट कर उस संसार में नहीं जाऊंगी जिस संसार को छोड़कर आ गई। मीरा चलो। महाराज जी राज पुरोहितों ने, मेवाड़ वासियों ने आमरण अनशन कर दिया। नाभाजी कहते जय जय मोको अब जावे की इच्छा ना है, अब मोको या संसार या द्वारिका को छोड़ के फिर वह संसार में लौट के ना जानो। और जय जय ये मेवाड़ वासी अनशन कर कर बैठे हैं, कृपा करो। क्या करूं मैं? आप बताओ। मीरा कहती है गिरधर जन्म मरण को साथी, गिरधर जन्म मरण को साथी, हो गिरधर जन्म मरण का साथी, गिरधर जन्म मरण का साथी, होया है ना बिसरू में दिन राती, जाए ना बिसरू में दिन राती, होया है ना बिसरू में दिन राती, जाए ना बिसरू में दिन राती, गिरधर जन्म मरण का साथी, गिरधर जन्म मरण का साथी। मीरा ने अपना अंतिम पद गाया द्वारिकाधीश के सामने, गिरधर जन्म मरण को साथी, या हे नाय विष्णु में दिन राती। हे गिरधरनाथ मोकु कृपा करो। और जो मीरा ने ठाकुर जी के आगे कहा, लोग कहते मूर्ति ये पत्थर है, आज साक्षात संपूर्ण धरा के अधिष्ठान मीराबाई श्री द्वारिकाधीश को अपना प्रियतम मानती थी, अपना प्राण धन मानती थी, अपना पति मानती थी। आज द्वारिकाधीश से रहा नहीं गया। मीरा अब तुझे मैं और कष्ट नहीं देना चाहता। आज भगवान दूल्हा का भेष बनाकर मूर्ति में से प्रकट हो गए। मीरा के मस्तक पर सेहरा बना हुआ है,
दूल्हा का वेश धारण करे, 4 भुजा धारण करे। एक क्षण ऐसा प्रकाश हो गया, जितने दर्शन कर रहे थे सबके नेत्र बंद हो गए। और भगवान श्री द्वारिकानाथ मीराबाई को देख रहे हैं। मीरा, अब तू संसार में लौट कर नहीं आएगी। जिस संसार को छोड़कर आ गई, अब मैं तुझे लेने आया हूं। गिरधर जन्म मरण को साथी, या नाय विष्णु में दिन राती। और जो कहा, एक क्षण सबके नेत्रों के आगे मानो भयंकर अंधकार छा गया। और द्वारिकाधीश ने भुजा फैला दी और मीरा से कहा, मीरा मैं तुझे लेने आया हूं। और भाई मीरा ने जैसे आगे बढ़ी, श्री द्वारिकाधीश ने साशरीर मीरा को अपने भीतर समाये। एक क्षण के लिए प्रकाश हुआ, सबने नेत्र खोले और क्या देखते, मीरा अभी यही खड़ी थी। कहां गई मीरा? और जो कहा, मीरा साशरीर द्वारिकाधीश में प्रविष्ट हो गई। केवल इतना सा पल्लू दिख रहा मीरा का, जो धीरे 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 जा रहा। गुसाई दौड़े, मीराबाई का पल्लू पकड़ा, पर पकड़ नहीं पाए। मीरा साशरीर अपने प्रभु में समाहित हो। सब देखते रह गए। लोग कहते हैं मूर्ति है, ठाकुर जी कहते ये मेरा माधुर रूप है। मैं कुछ नहीं करूंगा, मेरे भक्त को सब कुछ करना है।